आज की वीडियो में हम आपको स्पीकर को बदलने का पूरा तरीका स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। ऐसे ही टेक वीडियो के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अब हम लैपटॉप के बैक कवर के सभी स्क्रू खोलेंगे। ध्यान रखें कि कुछ स्क्रू स्टिकर के नीचे छिपे हो सकते हैं, इसलिए उन्हें भी जरूर निकालें। फिर प्राई टूल की मदद से बैक कवर को धीरे धीरे हटाएं। सबसे पहले स्पीकर केबल लैपटॉप से रिमूव कर ले। अब स्पीकर को प्राई टूल से उठाएं और सावधानी से निकालें। और ध्यान रखें कि उससे जुड़ी वायर भी साथ में ही धीरे धीरे निकालें। अब उसी के साथ दूसरा स्पीकर को भी प्राई टूल से लिफ्ट के निकाल लें। अब बारी है नए स्पीकर लगाने की। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपको ये स्पीकर उपलब्ध नहीं होता है तो परेशान न हो, हम पार्ट 2 में आपको यही स्पीकर रिपेयर करने का तरीका बताएंगे। ज्यादातर मामलों में ऐसे स्पीकर आसानी से नहीं मिलते। अगर आपको नया स्पीकर मिल जाता है तो हम आगे बढ़ सकते हैं। अब स्पीकर को उसकी जगह पर परफेक्टली फिट करेंगे और उसकी केबल को कनेक्टर में अच्छे से कनेक्ट कर लेंगे। अब बैक कवर लगाकर एक बार स्पीकर को चेक कर लेंगे ताकि ये पक्का हो जाए कि सब कुछ सही से काम कर रहा है। अब स्क्रू लगाकर लैपटॉप को पूरी तरह से फिट कर लेंगे। अगर आपको ये वीडियो मददगार लगी हो तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। और हाँ, पार्ट 2 को मिस ना करें, जिसमें हम बताएंगे कि इसी स्पीकर को रिपेयर कैसे किया जा सकता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?